हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपको खांसी का बहुत ही असरदार नुस्खा बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे को आप एक बार लेने से ही आपको खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए ये काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। जैसा कि बुखार के बाद जो खांसी हो जाती है, उस खांसी में ये जो नुस्खा है काफ़ी असर करेगा। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, उसके लिए हमें चाहिए ये ताज़े तुलसी के पत्ते। तो हमें तुलसी के ताज़े पत्ते ले लेने हैं। जैसे कि हम सबके घर में तुलसी का पौधा तो रहता ही है। तो इस तरह से फ्रेंड्स, मैंने तुलसी के ताज़े पत्तों को तोड़ लिया है। और इसके साथ ही हमें चाहिए इसके ये मैंने लिया है सूखा हुआ अदरक। ये लिया है मैंने दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा। ये लौंग और काली मिर्च ली हैं। और इसके साथ साथ मैंने लिया है इसमें गुड़। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास गुड़ वगैरह नहीं है तो आप गुड़ की जगह इसमें शहद भी 1 चम्मच शहद डाल सकते हैं। तो चलिए इसको हम थोड़ा सा कूट लेते हैं। तो इन सब चीज़ों को हम थोड़ा सा दरदरा सा कर लेंगे। ऐसा करने से इसका जो फ्लेवर होगा वो बहुत ही अच्छा हमारे काढ़े में आ जाएगा। इसको मैंने थोड़ा सा दरदरा सा कर लिया है। और ये मैंने लिया है 1 लीटर पानी लिया है। तो इस पानी में मैं ये सारा जो मैंने मिक्सचर कूट लिया था ये डाल देती हूँ। और इसी के साथ हम डाल देते हैं इसमें ताज़े तुलसी के पत्ते। तो तुलसी के पत्तों को भी हम थोड़ा सा कूट लेते हैं, जिससे इसका जो फ्लेवर होगा वो बहुत ही अच्छा आ जाएगा काढ़े में। तो गैस को ऑन करके मैंने इसको गैस पर पकने के लिए रख दिया है। और अब मैं इसमें ये कूटे हुए तुलसी के पत्ते भी डाल देती हूँ। और अब हम इसको अच्छे से पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये काढ़ा इतना अच्छा बनेगा कि इसको एक बार पीते ही आपको खांसी में इतना आराम मिलेगा कि आपकी खांसी बार बार जो आपको परेशान कर रही थी वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बुखार के बाद जो खांसी होती है उसमें हम बार बार दवाई ले करके थक जाते हैं और उन दवाइयों से हमें कोई फ़ायदा नहीं मिलता। तो आप इस तरह से एक बार काढ़ा बना करके पिएंगे तो आपको खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, एक बार इस काढ़े को ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये काढ़ा आप 2-3 दिन तक लगातार पिएंगे तो आपकी खांसी जड़ से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इस काढ़े को बच्चे से लेकर बूढ़े तक कोई भी ले सकता है। ये काढ़ा कोई नुकसान का नहीं है। और ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाता है। इसको लेने से हमारे सिर में जो दर्द रहता है और खांसी और छाती में जमा हुआ कफ सब बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो इस काढ़े को हम 10-15 मिनट अच्छे से पका लेंगे। अच्छे से पकाने के बाद जो इसके फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छे आ जाते हैं इसमें। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने तुलसी के पत्ते और ये जो इसमें लौंग, इलायची और काली मिर्च सब चीज़ डाल करके इसको पका लिया है। और इसको पकाने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप इसमें थोड़ी सी 1 चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें 1 चम्मच शहद भी डाल सकते हैं। तो इस गुड़ को डाल करके भी थोड़ी देर और पका लेते हैं। काढ़ा हमारा अच्छे से पक गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं और इसको एक छलनी से छान लेते हैं। तो मैंने एक गिलास लिया है और इस पर छलनी रख करके इसको मैं छान लेती हूँ। तो फ्रेंड, इस तरह से अगर आप ये काढ़ा बना करके पिएंगे आपको एक बार लेने से ही इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और अगर आप इसको दिन में 2 बार पिएंगे तो आपको 2-3 दिन में ही आपको खांसी बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी। तो आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना।
और वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, एक बार ये काढ़ा बना करके ज़रूर पिए। आपको इस काढ़े को पीने से काफ़ी राहत मिलेगी और आपकी खांसी जो आपको बार बार परेशान कर रही थी वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो चलिए बाय बाय।